कहाँ पे दर्द है आपको? ये कब से दर्द है? 15 दिन। उठाओ हाथ ऊपर। बहुत दर्द हो रहा है। पकड़ के उठाओ। ठीक है। ये गर्दन की नस दब रही है आपकी। ठीक है। हाथ नीचे करो। अब उठाओ। उठाओ। कैसा है दर्द अब? कम है। यहाँ पे कोई इंजेक्शन लगाया है हमने? कोई रिपोर्ट? कुछ नहीं कराया। कब से परेशान थे दर्द को लेके? सालों से। हाथ पतला भी पड़ गया ये, है ना? अभी कैसे उठा नहीं पा रहे थे? ₹1,830 received on PhonePe.